हेलो SK इलेक्ट्रॉनिक्स सर्ट में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं हम बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों यूनिवर्सल का UT 8441 मेरे पास होम थिएटर है रिपेयर होने के लिए। जिसने ये होम थिएटर बनाया है दोस्तों, उसने भी ये घोषित कर दिया है कि सर इसकी प्लेट ही बदली जाएगी। अब हुआ क्या, ये विदाउट गारंटी में दिल्ली से कस्टमर ने होम थिएटर ख़रीदा। उसने वहाँ से ख़रीद लिया, उसने को बिल्कुल बढ़िया चला के दिखाया बहुत अच्छे से। कस्टमर ने बिल्कुल बाकायदा वीडियो बनाई, वो सीधा अपने घर लेके गया, उसके घर पे नहीं चला बिल्कुल भी, ना इसका एक साइड ना दूसरी साइड। मैं अभी आपको चला के दिखाऊंगा, उस चीज़ से बेफिक्र रहिए। अब उसमें हुआ क्या, ये एक दो फिर मैकेनिक के पास भी लेके गया, उसने भी कहा कि बॉडी बदले। मतलब इसने इतना कुछ पब्लिक ने चेक कर लिया कि समझ में नहीं आया फॉल्ट है क्या आखिर। भाई IC वॉल्यूम पोलियम ये सब चीज़ तो सब पब्लिक देखती है, कंपोनेंट वगैरह सब देख लेती हैं, वोल्टेज वगैरह। फिर भी दोस्तों देखिए, सेट को ऑन किया, ऑन करने के बाद जैसे हम इसे रेडियो मोड पे ले जा रहे हैं, जैसे ऑन करते ब्लूटूथ मोड भी लिखा आता है। ये इसकी वॉल्यूम है, मेन वॉल्यूम। मतलब इसमें नो साउंड की प्रॉब्लम है, इसमें साउंड बिल्कुल भी आ ही नहीं रहा, ना टूटर में स्पीकर में बिल्कुल भी नहीं आ रहा। अब दोस्तों उसी फॉल्ट को रिपेयर करने में मज़ा आता है दोस्तों, जो जब सब हाथ खड़े कर देते हैं कि ये नहीं होगा। अब हम दोस्तों इसे करेंगे रिपेयर, देखते हैं इसमें क्या फ़ॉल्ट होगा। देखिए वॉल्यूम बिल्कुल फुल है, यहाँ पे जो बटनों की भी आवाज़ आ रही है, इतनी मतलब सेंसिटिव हो रही है यहाँ पे आवाज़, बिल्कुल आ ही नहीं रही। मतलब जो हम बोल रहे हैं बस वो आ रही है, और जो बटनों की आ रही है, बाकी होम थिएटर की कुछ भी आवाज़ आ ही नहीं रही है। अब देखिए दोस्तों, हम इसे यहाँ पे खूब चला वला रहे हैं, वॉल्यूम बढ़ी हुई है, बिल्कुल फुल है। पीछे से जो वॉल्यूम है वो भी फुल बढ़ी हुई है, यहाँ पे देख सकते हो, ये देखिए पूरी बढ़ी हुई है, ठीक है। लेकिन नहीं, फिर भी कोई भी साउंड नहीं है। अब दूसरा जो स्पीकर लगता है, मैं छोटा लगा के दिखा रहा हूँ टेस्टिंग के लिए। स्पीकर पॉइंट पे लगाया, देखिए ये देखिए, ये लगा दिया। अब ये रेडियो मोड पे लगाया, CC तो करता, लेकिन दूसरे स्पीकर में भी कोई भी साउंड नहीं है। अब इसे दोस्तों रिपेयर करेंगे। देखिए कुछ भी साउंड नहीं है बिल्कुल भी, कार्ड से भी फुल है, ऐसा नहीं है कि कार्ड से कम हो रही है, कार्ड से बिल्कुल फुल है। भाई सेट ऑन होते ही तो कार्ड से बिल्कुल जीरो नहीं होती है, तो दोस्तों कार्ड से बिल्कुल फुल है, सेट में कोई भी साउंड नहीं है। अब दोस्तों देखेंगे कैसे कैसे आपको चेक करना है, कैसे कैसे नहीं, क्या चीज़ चेक करनी चाहिए ऐसी कंडीशन में पहले, और क्या क्या चीज़ वेरीफाई करनी चाहिए, क्या सावधान रखनी चाहिए, पूरी डिटेल बताएंगे दोस्तों। वाकई में अगर ये चीज़ आप सीखना चाहते हो, होम थिएटर के एक्सपर्ट बनना चाहते हो, आप साउंड सिस्टम के, तो दोस्तों वीडियो को पूरी देखो, वरना दोस्तों काटो यहीं पर चले जाओ, उसमें आपका नुकसान है, मेरा नुकसान नहीं है। काट दो, आपका फ़ायदा, क्यों, आपका समय बच सकता है। अगर दोस्तों वाकई में कुछ सीखना चाहते हो दोस्तों, पूरी देखो, मज़ा आएगा वीडियो में, मज़ा ना आए तो कहना। बिल्कुल फॉल्ट क्लियर करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे इसके सभी पेज खोल लेते हैं, लाइन को ऑफ कर दिया है, ठीक है। अब सभी पेज खोलेंगे, हमें ये बैक पैनल निकालना है। जब ऐसी प्रॉब्लम होती है बैक पैनल में होती है, बैक पैनल का मतलब है बोर्ड में कुछ दिक्कत होती है। भाई वॉल्यूम वगैरह में होती तो थोड़ा बहुत तो कुछ आता। अब इसमें क्या है, बिल्कुल न्यू कस्टमर ने ख़रीदा, भाई ऐसा तो है नहीं बीच में चूहे तार काट देंगे, और बीच में से जो दोस्तों घर का सफ़र है वो भी ज़्यादा कस्टमर का दूर नहीं है, बस ट्रांसपोर्ट में लेके गया, ट्रांसपोर्ट में लेके आया, मतलब जैसे भी उसको लेना ले जाना होता है। तो दोस्तों देखिए, ये हमने बोर्ड को खोल लिया है, ठीक है। बोर्ड फिजिकली सभी कुछ चीज़ें हमें यहाँ पे बिल्कुल क्लियर दिख रही हैं, कोई चीज़ फूकी हुई नहीं दिख रही, कोई सोल्डरिंग हटी हुई नहीं दिख रही, कोई तार टूटा हुआ नहीं दिख रहा, बोर्ड भी टूटा हुआ नहीं दिख रहा कहीं पे। मतलब फिजिकली हमें देखने में यहाँ पे सभी कुछ करीब करीब ठीक लग रहा है। कोई कनेक्टर भी नहीं निकला हुआ है, भाई कोई कनेक्टर निकल जाता, वो सब चीज़ें तो दोस्तों ये सब चीज़ चेक कर ली होगी। भाई किसी मैकेनिक के पास गया होगा, वो भी इतना एक्सपर्ट होता है कि तार वार तो वो भी देख लेता है, कोई कंपोनेंट ख़राब हुआ तो वो भी देख लेता है। लेकिन जब दिक्कत आ जाती है, जब हर एक चीज़ चेक कर लेते हैं, फिर भी फॉल्ट हमारा समझ में नहीं आता है। देख सकते हो ये ऑडियो सेक्शन है माइक का, वो भी सब ठीक है। भाई ऐसी अब समस्या कहाँ फंसी है, तो सबसे पहले ऐसी कंडीशन में हमें क्या चेक करना चाहिए, सबसे पहले ऐसी कंडीशन में हमें वोल्टेज चेक करनी चाहिए। देखिए ये स्पीकर के तार हैं, ये भी प्रॉपर तरीके से लगे हैं, ये हमारे नीले और ये वाले दूसरे स्पीकर के तार हैं, ये भी प्रॉपर तरीके से लगे हैं, और फिर ऊपर सप्लाई के तार हैं। तो मैं यहाँ पे अब स्टार्टिंग करता हूँ रिपेयरिंग करना। तो दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इसकी सप्लाई को टेस्ट करना होगा। सप्लाई मतलब जो ट्रांसफार्मर से जो वोल्टेज आ रही है, यहाँ पे दो तरह की वोल्टेज आ रही है, 012 और 18 मैं बोर्ड को थोड़ा सेट रखता हूँ सही तरीके से, जो आपको प्रॉपर दिख पाए। देखिए अब आपको बोर्ड प्रॉपर अच्छे तरीके से दिख पा रहा होगा। मुझे मल्टीमीटर लेना होगा, मल्टीमीटर को AC वोल्ट पे, जो हमारा ट्रांसफार्मर लगा होता है होम थिएटर के अंदर, या जो भी हमारे
डीवीडी हुआ या एम्पलीफायर के अंदर जो भी हुआ, मतलब एम्पलीफायर जो किसी भी में ट्रांसफार्मर लगा होता है उससे एसी वोल्टेज ही निकलती हैं, लेकिन वो डाउन होकर निकलती हैं। तो इसमें जो है 18 018 और 012 का ट्रांसफार्मर लगाया गया है। तो जब तक ये वोल्टेज वेरीफाई नहीं होंगे, जब तक दोस्तों सप्लाई में फॉल्ट बना रहेगा। तो सप्लाई की वोल्टेज हमें वेरीफाई करनी होगी 200 वोल्ट एसी पे लगा के। तो ये जो वायर यहाँ पे बंधी हुई है, सबसे पहले हम इसी को खोलते हैं, ठीक है। तो इन वायर को हमने यहाँ पे खोल दिया। स्पीकर के वायर और ट्रांसफार्मर के वायर ये एक ही जगह बंधे हुए हैं, कोई बात नहीं, थोड़ी सी फिनिशिंग बनाने के लिए किया गया होगा। और ये दो रेड कलर के तार दिख रहे हैं, ये मेन लाइन के हैं, इसके जो ट्रांसफार्मर में लगे हैं। ये ब्लू जो हैं ये 012 के हैं, ग्रीन ब्लैक ग्रीन जो हमारे 18 018 के हैं, ठीक है। 200 वोल्ट हमने यहाँ पे एसी पे लगा लिया। मल्टीमीटर को चेक करेंगे, देखिए मैं मीटर को थोड़ा सही तरीके से रख लेता हूँ, मतलब इधर भी आपको सही तरीके दिख पाए। देखिए इधर रख रहा है। अब देखिए पहले 012 का पॉइंट चेक करता हूँ, सेट ऑन है। देखिए 15.3 आ रही है, चलो ठीक है, लोकल ट्रांसफार्मर है, ये तो खासियत रहेगी। तो यहाँ पे देखिए थोड़ी 27 दोनों पॉइंट ठीक है, यानी कि जो हमारी 012 लाइन वो भी और 18 वाली लाइन वो भी ओके है, मतलब 27 कह लो भाई, अच्छी बात है। उसके बाद में ये मेन कैपेसिटर बड़े वाले, इन फिल्टर पर हम वोल्टेज चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर को डीसी वोल्ट पे 200 पे लगाया। अब यहाँ पे जो पीछे की तरफ जो पॉइंट है इन पे चेक करते हैं। तो 38.4 ठीक है। देखिए पास से देखिए, अच्छे से देखिए एक बार, दोबारा दिखाता हूँ आपको सही तरीके से। देखिए 38.4 और 38.3, मतलब दोनों पे एक तरह से इक्वल वोल्टेज आ रही है, दोनों कैपेसिटर पे भी, यानी कि इसका मतलब सप्लाई सेक्शन हमारा बिल्कुल ओके है, सप्लाई सेक्शन से कोई फॉल्ट नहीं है। और यहाँ पे जो हाथ लगा रहे हैं हम इस तरह से, जब भी कोई हमिंग नहीं आ रही, भाई हमारा जब सप्लाई ओके है तो दोस्तों अगर आईसी में कोई फॉल्ट नहीं होता है, आईसी पे वोल्टेज नहीं जाती, तो दोस्तों हाथ लगाने पे मतलब कोई ना कोई रेस्पॉन्स मिलता, जब मतलब आईसी पे वोल्टेज जाती है। अगर भाई अब हमारी वोल्टेज नहीं जा रही है आईसी पे, वो कंफर्म कैसे करेंगे कि हमारा बोर्ड में समस्या है या आईसी में समस्या है? तो उसके लिए हम ये जो बैक पैनल पे हीट सिंक लगी हुई है इसको खोलना होगा। अब हम कंफर्म ये करेंगे जो इसमें आईसी लगी हुई है उस पर वोल्टेज जा भी रही है नहीं जा रही है। भाई सप्लाई हमारे कैपेसिटर तक तो आ रही है, लेकिन उसके बाद में जा रही है नहीं जा रही है। ऐसा हो सकता है कि कहीं पे बोर्ड लीकेज होकर टूट गया हो। तो दोस्तों वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड किया है जिससे कि बोर्ड को हम अच्छे से खोल पाएँ, आपका समय वेस्ट ना हो, हमारा भी समय वेस्ट ना हो, कोई दिक्कत ना हो। और जो भी बंदे नए हो यार, चैनल पे बिल्कुल फ्री है, सब्सक्राइब करना फ्री कर लो। इंडियन चैनल है, आपके लिए बनाया गया है खास। जो बंदे काम सीखने में कहीं का भी बंदा हो, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं का भी हो, बिल्कुल फ्री में आपको इस चैनल पे नॉलेज दी जाती है, साथ में प्रैक्टिकल आपको रिपेयर करके दिखाया जाता है, बिल्कुल लाइव वीडियो। ये देखिए दोस्तों, इस पर माइका पेपर लगा होता है। इसका जो आईसी का नंबर है 7294 TDA 7294। दोस्तों काफ़ी महंगी आईसी है, पॉपुलर आईसी है। तो दोस्तों यहाँ पे दो आईसी लगी हुई हैं, एक चैनल पे अलग एक चैनल पे अलग, दो चैनल का ये एम्पलीफायर है, यानी कि होम थिएटर है। तो अब हमें दोस्तों इसकी आईसी की डेटा शीट निकालनी होगी। हमें पता है, आपको नहीं पता हो या पता हो उससे कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी हम एक डेटा शीट निकाल के कैमरे को सेट करके आपको अच्छे से ये दिखाएंगे कि आईसी पे पिन आउट्स कौन सी होती हैं। तो दोस्तों देखिए, हमने कैमरे को एक तरफ रख दिया है, बोर्ड को यहाँ पे रख दिया है। अब हमें यहाँ पे पिन आउट्स की डिटेल दिखानी होगा, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये मैंने नेट से निकाल रखी है, TDA 7294 ये आईसी है। तो हमें इसमें सप्लाई पिन देखनी होगी। तो देखिए यहाँ पे, ये देखिए प्लस VS पावर माइनस VS पावर, यानी कि जो आपकी 28 यहाँ पे वोल्टेज आएगी, 28 प्लस की 28 माइनस की, और ग्राउंड सबसे वाले पे स्टैंड बाय वाले पे, यानी कि पिन नंबर 1 पे। तो इन पे दोस्तों हमें वोल्टेज चेक करनी होगी। आईसी को वो चलाने के लिए वोल्टेज जा रही नहीं जा रही है। नॉन इन्वर्टिंग और इन्वर्टिंग वोल्टेज जो है दोस्तों, उसका मतलब है जो आपके सिग्नल है। तो सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों डायग्राम के अनुसार मैं आपको दिखा देता हूँ, पिन आउट के अनुसार यहाँ पे तो दिखा दिया था दोस्तों। 15वीं पिन पे और 13वीं पिन पे, पिन नंबर 13 पे प्लस वोल्टेज, पिन नंबर 15 पे माइनस वोल्टेज। तो एक पिन हम ग्राउंड पे लगाएंगे, यानी कि डायोड के बीचों बीच एक जंपर गया हुआ है 0 पिन से। तो प्लस वोल्टेज चेक करते हैं सबसे पहले। ये देखिए माइनस का 28 अभी सेट ऑफ है क्योंकि कैपेसिटर चार्ज हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए ये माइनस की वोल्टेज है, सॉरी प्लस की, अगली है नीचे की माइनस है। देखिए तो ये भी प्रेजेंट है, सेट ऑन किया, देखिए माइनस की और प्लस की।
तो वोल्टेज दोस्तों प्रेजेंट है दोनों तरह की हमारी दोस्तों, लेकिन आईसी फिर भी ऑपरेट नहीं हो रही है। यहाँ पे आईसी फिर भी ऑपरेट नहीं हो रही है देखिए। और इन्वर्टिंग नॉन इन्वर्टिंग पे देखिए, हाथ भी लगा के देख रहे हैं, कोई भी रेस्पॉन्स नहीं है। इसका मतलब जो दोस्तों आईसी है वो साउंड आउट नहीं कर रही है, लेकिन सप्लाई इनपुट करा रही है। और हम जो सिग्नल दे रहे हैं हाथ से, वो भी दोस्तों सिग्नल दे पा रहे हैं, लेकिन आउटपुट में स्पीकर पे कोई हमिंग वगैरह नहीं है, जबकि स्पीकर ओके है। ये सब चीज़ें चेक कर ली है, जिसके पास से आया है वो भी एक्सपर्ट होते हैं, लेकिन 101% एक्सपर्ट बनने के लिए दोस्तों बहुत बारीकी में जाना पड़ता है। तो दोस्तों अब हमें दोस्तों क्या करना होगा, हमें फुल एंड फाइनल डाउट आईसी पे लग रहा है। तो अब हम दोस्तों आईसी को चेंज करके देखेंगे। कस्टमर ने कह दिया था कि मैं आईसी भी नहीं चेंज करने दूंगा, दुकानदार ने ये कहा था कि आईसी चेंज करनी होगी तब आपका फॉल्ट निकल पाएगा, और आईसी का चार्ज आपको 800 रुपये दोनों आईसी का देना होगा। लेकिन कस्टमर इसके लिए एग्री नहीं था, क्योंकि वो नहीं मान सकता था इस बात को कि मेरी आईसी फूक गई होंगी, क्योंकि वहाँ से ऑफ लेके आया, मतलब चालू लेके आया, वो ऑफ़ किया और अपने यहाँ पे ले आया, वो नहीं चला। तो उसका मतलब ये नहीं है कि उसकी आईसी ख़राब हो गई, उसमें रीज़न कुछ और हो सकता है, वो अभी पता लग जाएगा। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, आईसी को एक बार निकाल लेते हैं, और यहाँ पे जितने भी जो करंट है, जो वोल्टेज है, मैं इसको एक बार म्यूट कर लेता हूँ, मतलब ज़ीरो कर लेता हूँ, शॉर्ट करके देखिए। तो ये डीसी वोल्टेज है, मैंने इसको म्यूट कर लिया, ठीक है। यहाँ पे सेट को ऑफ कर दिया। अब हम पहले आईसी को निकाल करके अपने पास से एक नई आईसी लगा करके देखते हैं। स्पीकर के पॉइंट्स बिल्कुल ओके लगे हुए हैं, कोई प्रिंट नहीं फट रहा, कोई रेजिस्टेंस ख़राब नहीं है, नो साउंड की प्रॉब्लम है। आईसी मानने के लिए तैयार नहीं है कि कस्टमर ये ख़राब है नहीं है। अब ये कंफर्म कैसे करेंगे कि आईसी ख़राब है प्रॉपर तरीके से, तो उसके लिए हमें आईसी को निकालना होगा बाहर। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, आपके लिए मेहनत करके बिल्कुल लाइव वीडियो बना रहे हैं, जो होगा आपके सामने होगा। तो हमें इसकी पिनों को डिसोल्ड करना होगा, मतलब इसकी पिनों पे से यहाँ पे सोल्डर सारा हटाना होगा। तो लाइन से यहाँ पे करते हैं स्टार्ट, और सभी पिनों पे से सोल्डर हटाना होगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, अब मुझे कुछ पॉइंट नोट किया मैंने। जैसे मैं यहाँ पे आयरन लगाया पहली पिन पे, तो दोस्तों पिन घूमने लगी, मतलब पिन घूमने लगी। पिन घूमने का मतलब है या तो ये आईसी में से लीकेज ओपन है। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे आयरन लगाया, ये आईसी पे से हट गया, ये पिन आईसी पे से बिल्कुल हट गई अपने आप ही, मतलब हाँ भाई इतना कुछ वो नहीं करा। और मैं यहाँ पे अगर आईसी को हल्का सा झुका रहा हूँ, तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पे कुछ ट्रैक ओपन है, मतलब रेजिस्टेंस वो सॉरी आईसी से जो है मतलब कुछ ट्रैक टूटे हुए हैं। तो अगर मैं यहाँ पे गौर दे रहा हूँ तो टूटे हुए हैं। कस्टमर ने ये भी कहा था कि सर मैंने कोई ये कसा था जाके, ये ढीला हो गया था जाते जाते। तो यहाँ पे अगर मैं आईसी पे गौर दे पा रहा हूँ, तो यहाँ पे जो ये बड़े वाली लैग है, ये देखिए बिल्कुल आईसी से हटी हुई है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल जॉइंट है। ये देखिए मैं चिमटी से इसे हटा रहा हूँ, देखिए ये बिल्कुल अलग हट गई है देखिए, लेकिन आईसी में ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल ये जॉइंट है, लेकिन ये दोस्तों हटी हुई हैं, मतलब इनके जॉइंट हट चुके हैं। कस्टमर इसमें कुछ करके लेके आया है, जो कि उसे भी नहीं पता है। बस उसने ये कहा था कि सर मैंने इसका एक नट कसा था आईसी के पीछे की तरफ, एक पत्ती में लगा हुआ था, वो ढीला हो चुका था। अब ये दोस्तों साफ साफ है कि देखिए ये अलग ही दिख रहा है। जैसे हम आईसी को हल्का सा झुका रहे हैं, तो जितनी भी बड़े वाली लैग है ऊपर की तरफ, ये सारी जॉइंट पे से हटी हुई हैं, और दोस्तों बिल्कुल ये अलग हो रहे हैं। बस बाल बराबर की जगह बची हुई है, जिस वजह से दोस्तों वोल्टेज नहीं जा रही है आईसी में, और वोल्टेज ना जाने की वजह से दोस्तों हमारी प्रॉपर काम नहीं कर रही है आईसी। अब इसका यही दोस्तों रीज़न है, आप देख सकते हो। फाइनली देखिए हमने दोस्तों फॉल्ट ट्रैक कर ही लिया। बिल्कुल करीब से दिखा देते हैं, देखिए आईसी को जैसे मैं झुका रहा हूँ यहाँ पे, देखिए गौर से देखिए, जैसे मैं आईसी को यहाँ पे झुका रहा हूँ देखिए, और पास से मार्किंग दिखा, देखिए आपको बाल बाल दिख रहा होगा, देखिए मार्क करके दिखा दिया। तो इसका मतलब दोस्तों जैसे ट्रांसपोर्ट में लेके गया कस्टमर के, पत्ती ढीली हुई और उसमें क्या हुआ, आईसी कसी हुई थी और उसमें पत्ती ढीली हो गई, यानी कि बोर्ड हिलता गया और आईसी माउंट थी हीटसिंग पे और बोर्ड अलग हो गया, आईसी उस पर फिट हुई। तो क्या हुआ, बोर्ड और आईसी के बीच में क्या रह गई, पिन। अब पिन दोस्तों हिली तो दोस्तों सीधी सी बात है टूटेगी तो है ही, और हमारी यहाँ पे पिन टूट गई इसकी, और दोस्तों फॉल्ट बन गया, आपके सामने देख सकते हो। अब हमें क्या करना होगा, इन्हीं पिनों को दोस्तों सोल्डिंग कर लेते हैं। बारीक आयरन से सोल्डिंग करने की कोशिश करते हैं, अगर होती है तो ठीक है, नहीं तो दोस्तों आईसी चेंज करनी होगी, क्योंकि दोस्तों बहुत ही कम गैप है इनके अंदर, और दोस्तों सोल्डिंग करना बहुत कठिन है इन पे। हो भी सकती है अगर बहुत ध्यान से करें, अगर समय बचाना चाहते हो तो दोस्तों आईसी चेंज करो, सिर दर्दी ख़त्म करो। तो यहाँ पे कोशिश करते हैं दोस्तों, अगर चेंज हो जाती है, मतलब
वो हो जाती है ये सोल्डिंग। दोस्तों सोल्डिंग तो हो पा रही है लेकिन कुछ प्रिंट यहाँ पर आपस में शॉर्ट हो जा रहे हैं। तो मैं इसमें ज़्यादा समय नहीं लूँगा, क्योंकि मैं अगर यहाँ पे सोल्डिंग करते जाऊँगा दोस्तों ये ट्रैक शॉर्ट हो सकते हैं, क्योंकि हल्की सी सोल्डिंग लेंगे तो दोस्तों ट्रैक शॉर्ट होएंगे, ऊपर जाके चिपक जाएंगे। देखिए शॉर्ट हो जाने मतलब कुछ ट्रैक पे सोल्डिंग हो भी जा रही है, कोई दिक्कत भी नहीं है। तो जितनी अगर आपसे हो सके तो दोस्तों कर लेना। अगर आपके सामने भी ऐसा फॉल्ट बनता है, ज़्यादा ट्रैक्टर के डैक में और होम थिएटर में ये फॉल्ट बन जाता है। आईसी फटती भी नहीं है, ख़राब भी नहीं होती। और ये अभी तक का दोस्तों हमारे पास तीसरी बार ऐसा फॉल्ट आया है, पहले भी आए थे ये ऐसे ही फॉल्ट। तो दोस्तों पे मैं इस पे समय नहीं वेस्ट करूंगा, ये आईसी बिल्कुल सही है। वैसे तो जंपर करके हम काम करा सकते हैं, लेकिन नहीं, हम इसमें आईसी चेंज करनी होगी, क्योंकि दोस्तों ये पिन बार बार शॉर्ट हो जा रही हैं, उसमें आपका भी समय लगेगा, हमारा भी समय लगेगा। तो मैं क्या करता हूँ दोस्तों, इस आईसी को न्यू चेंज करता हूँ। दोस्तों देखिए कितनी कठिनाई से ये फॉल्ट निकला, क्योंकि दोस्तों मेरे लिए कोई कठिन नहीं है। आप अगर फर्स्ट टाइम में करोगे तो आपके लिए कठिन रहेगा। पहले जब आप भी ऐसा करना चाहोगे तो आपको थोड़ा ये लगेगा सर वोल्टेज ओके है, मुझे कमेंट करोगे कि सर वोल्टेज सब क्लियर है और सभी चीज़ें मतलब कंपोनेंट भी कोई ख़राब नहीं है, अब हम करें तो करें क्या। तो उस कंडीशन में दोस्तों आईसी को निकाल के आपको ये वेरीफाई कर लेना होता है कि उसकी ट्रैक व्रैक पिन गल तो नहीं गई, टूट तो नहीं गई। ऐसा हो जाता है दोस्तों, होम थिएटर में ज़्यादातर ये देखने को मिल जाता है कि बोर्ड अगर ढीला हो जाता है तो उसकी आईसी कि पिनें टूट के मतलब वहीं रह जाती हैं। इस ऐसी सेम कंडीशन इसमें हुई है। तो आईसी को निकालते हैं और देखते हैं कितनी पिन टूटी हुई। ये देखिए हमने यहाँ पे आईसी को निकाला, बड़ी वाली पिन तो दोस्तों सारी ही टूटी हुई हैं, ए टू जेड दोनों ही आईसी की टूट रही हैं, एक की नहीं दोनों की, बड़े वाली पिन दोनों की ही टूटी हुई हैं। ये देखिए मतलब अलग ही हो गई। बड़े वाली पिन आगे से वी टाइप में मुड़ के आती हैं, तो दोस्तों इसलिए वे दोस्तों मोड में 2 बार में ख़राब हो जाती हैं। ये तो बहुत ज़्यादा झटका लगा भाई, ऐसा तो है नहीं लग्जरी कार में बिल्कुल गई हो या बिल्कुल सीधी गई हो, मतलब कहीं इसमें गदगी लगी ना हो दोस्तों। मतलब ये डिलीवरी वाले ऐसे कर देते हैं जैसे, या किसी को बाइक वाइक पे मतलब गदगी बहुत लगती है। हमारे इंडिया में ये थोड़ी प्रॉब्लम है, मतलब सड़कों की समस्या है। तो यहाँ पे दोस्तों इस वजह से इसमें फॉल्ट हुआ, और हम दोस्तों सोल्डरिंग साफ़ करके दोनों आईसी को निकाल लेते हैं और यहाँ पे दोनों आईसी को चेंज करके देखते हैं और फॉल्ट क्लियर हुआ या नहीं हुआ। फिर भी नहीं होता, जब भी देखेंगे दोस्तों प्रॉपर इसे रिपेयर तो करके ही भेजेंगे, ठीक है दोस्तों। अब हम यहाँ पे आईसी को चेंज करेंगे। आईसी मैं आपको बता देता हूँ आईसी की कॉस्ट क्या आती है। आजकल दोस्तों आईसी 200 से 300 रुपये के प्राइस में बीच में चल रही है, क्योंकि दोस्तों सभी के एरिया के हिसाब से अलग अलग प्राइस आईसी का हो सकता है। ऐसा फिक्स नहीं है कि आपके एरिया में कितनी प्राइस पे मिल रही है और किसके प्राइस में कितनी मिल रही है। और दोस्तों जब भी आप आईसी को रिमूव करो ऐसी वाली को, या तो दोस्तों आपके पास सोल्डरिंग वायर होनी चाहिए या सोल्डरिंग पंप होना चाहिए, ठीक है, डिसोल्ड वायर। और यहाँ पे आईसी को निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों आगे की 1-2 लैग बची हुई थी, बाकी सारी की सारी दोस्तों टूटी हुई हैं। मतलब कस्टमर का कितना नुकसान हुआ, किसकी वजह से, जिसने ये होम थिएटर बनाया उसकी वजह से। अगर वो पेज पे वार्सल लगा के या कुछ पेज पे जब मतलब जब फाइनली कसा तो दोस्तों उस पर ग्लू गेर देता, तो दोस्तों उसका कस्टमर का इतना बड़ा नुकसान नहीं होता। आईसी के पैसे देने पड़ सकते हैं उस कस्टमर को, नहीं तो दोस्तों हम आईसी को उन्हीं को रिपेयर कर देंगे अगर ज़्यादा कस्टमर करेगा। तो हमारे पास ये दोस्तों पुरानी आईसी पड़ी हुई है, एक नई आईसी है। हमने इस पर कट्टस का निशान लगा रखा है, निशान बना रखा है जिसके यहाँ से लाए थे, और एक ये आईसी हमारे पास पहली रखी हुई है। दोनों आईसी को हम इसके अंदर डालते हैं। आईसी डालने से पहले एक चीज़ बहुत खास ध्यान रखनी है आपको, जिस वजह से गलती हुई अब वो गलती ना हो। वो क्या चीज़ है मैं अभी आपको दिखाऊंगा। देखिए इसलिए कहता हूँ दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखा करो, क्योंकि अगर आप यहीं छोड़ के चले जाते भाई आईसी तो हम चेंज कर लेंगे, उसमें दोस्तों नुकसान किसका था, आपका। कैसे वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा। देखिए ये जो बोर्ड है, मेन बोर्ड जो है, इसको पहले दोस्तों पीसीबी को हमें जहाँ इसकी फिटिंग है वहाँ माउंट करना होगा, मतलब वहाँ इसको लगाना होगा, ठीक है। जैसे भी है थोड़ा इलझ पिलझ तो हो रहा है, लोकल होम थिएटर में यही होता है, क्योंकि उसमें फिनिशिंग को कोई मायने नहीं रखा जाता है, सिर्फ ये है चलना चाहिए, तार खींच खूंच के लगा दो कोई दिक्कत नहीं है। कुछ फिनिशिंग भी मायने रखती है दोस्तों। अगर आप कोई भी होम थिएटर बना रहे हो तो क्वालिटी से बनाइए, थोड़ा पैसा खर्च होएगा तो आपका ही नाम बनेगा। अब कोई भी कंपनी है, अच्छी अच्छी कंपनी है, पहले उन्होंने शुरुआत ऐसे ही करी थी सोल्डिंग से, फिर बाद में तो कनेक्टर पे आए हुए। और कुछ कंपनी ऐसी हैं शुरू से ही सोल्डिंग है तो बाद में सोल्डिंग ही चल रही है।
तो दोस्तों सबसे पहले हमें पीसीबी को सेट करना होगा। ये जो पत्ती है, इस पत्ती का बोल्ट पीछे से ढीला था, कस्टमर ने मुझसे लास्ट में बताया था ये। तो हम इन्हीं पत्तियों को सबसे पहले बहुत अच्छे से टाइट करेंगे और इन पे हल्की सी सोल्डिंग की वो भी घेर देंगे रंग, जिससे कि जल्दी से ना खुले। और ये जो आईसी है दोस्तों, इन्हें अच्छे से हमें पहले सेट बिठाना होगा, इनके पीछे एक माई का पेपर लगाना होगा। और आपको यहाँ पे दोस्तों हीट कंपाउंडर आता है, थोड़ा सा वो भी लगाना है दोनों आईसी पे। सारी पिनों को बिल्कुल अच्छे से बिठा देना है। देखिए जैसे मैं करूँ, इस पे ऊपर की तरफ प्लेट लगा देनी है, या आपकी अगर आईसी पे दोस्तों नट लगा हुआ है तो नट लगा सकते हो। अगर दोस्तों हीट सिंक में वोल्टेज नहीं उतारनी है आपको, तो दोस्तों ऐसे ही आप प्लास्टिक की वो लगा करके काम कर सकते हो। तो दोस्तों देखिए हमने यहाँ पे पूरी अच्छे प्रॉपर तरीके से दोस्तों आईसी को फिट कर दिया है। अब हमें फाइनली जब सोल्डिंग करनी है, जब आईसी प्रॉपर अच्छे तरीके से वहाँ सेट हो जाए हीट सिंक पे। अगर आपने दोस्तों पहले ही सोल्डिंग कर दी, क्या दिक्कत होगी, जब आप आईसी को कसोगे तो दोस्तों नीचे से प्रिंट फट जाएंगे, प्रिंट नीचे की तरफ को उखड़ जाएंगे। अब हमें इस पर सोल्डिंग करनी होगी। देखिए जूम करके आपको दिखा रहा हूँ, बारीक आयरन से आपको सोल्डिंग करनी है, कोई भी पिन आपस में शॉर्ट ना हो। अगर शॉर्ट रहेगा तो दोस्तों आईसी ख़राब हो सकती है, एक बार में काफ़ी भारी नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों देखिए हमने आईसी को लगा दिया। अब इसे अच्छे से साफ़ कर लेंगे ब्रश से। थिनर जो होता है, पीसीबी क्लीनर होता है, उससे अच्छे साफ़ कर लेंगे। इसके जितनी भी पिनें हैं, इनके बीच में दोस्तों कोई चिमटी, पेचकस या बारीक सी कोई भी चीज़ घुमा लें, जिससे कोई भी बाल बराबर भी दोस्तों शॉर्टिंग ना हो, क्योंकि अगर हल्की सी शॉर्टिंग होगी फॉल्ट बना रहेगा। तो यहाँ पे दोस्तों हम ब्रश से क्लीन कर लेते हैं। तो ये हमने दोस्तों यहाँ पे देखिए क्लीन कर लेना दोनों आईसी की साइड को इस तरह से। जब तक दोस्तों काम में फिनिशिंग नहीं होगी, सफाई नहीं होगी, जब तक दोस्तों काम में मज़ेदारी नहीं आएगी, क्वालिटी नहीं आएगी, दिक्कत ही बनी रहेगी। तो दोस्तों दोनों आईसी साफ़ हो गई हैं, बिल्कुल क्लीन हो गई हैं, अच्छे तरीके से लगा दिया है। अब सेट को ज़रा एक बार ऑन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों अच्छे से लग चुकी हैं आईसी। एक बार दोस्तों अब इसके कनेक्टर दोबारा से लगा लेते हैं। जो कनेक्टर हमने जहाँ से हटाए थे वो वहीं लगा देने हैं। अगर दोस्तों कनेक्टर में कनेक्शन में कोई आपको दिक्कत आती है, तो दोस्तों आपको क्या करना है, या तो कोई आपको फ़ोटो खींच के रखनी है पहले, या आपको दोस्तों कोई मार्किंग करके रखनी है। जैसे 1 जिक है तो 1 की आईसी के ऊपर, मतलब जिक के ऊपर जो 1 वो कनेक्टर, उस पर 1 लिख देना है। आपको नीचे की तरफ भी 1 लिख देना है। मतलब ये मैं आपके लिए बता रहा हूँ जो दोस्तों फर्स्ट टाइम शुरू में काम करना चाह रहे हैं, वरना बाद में आप समझ सकते हो कैसे कैसे। वैसे मैंने वायरिंग पूरी डिटेल बना भी रखी है वीडियो। और ट्रांसफार्मर की तो आप सभी नॉर्मल जानते हो, डायोड से पहले जो फॉरवर्ड और रिवर्स में दोस्तों एक पिन फॉरवर्ड की, एक वो रिवर्स की रहती है, वो दोस्तों ट्रांसफार्मर की पिनें रहती हैं। ट्रांसफार्मर में किसी में 3 तार रहते हैं, किसी में 5 तार रहते हैं। उनकी भी मैंने पूरी फुल डिटेल में वीडियो बना रखी है हमारे चैनल पे। सभी वीडियो हैं करीब करीब, लेकिन कुछ फॉल्ट अजीबोगरीब होते हैं, उनकी वीडियो हम अब बहुत ज़्यादा बनाते हैं। जो मतलब फॉल्ट छिड़े हुए आते हैं, मतलब जो पहले ही कहीं ना कहीं खुलवा के आते हैं एम्पलीफायर को या होम थिएटर को, तो वो मतलब जो चपर जाते हैं ना, मतलब कह सकते हो कि अब होगा नहीं, तो वो दोस्तों हमारे पास आते हैं। अब वो चीज़ें करने में दोस्तों अच्छा लगता है, क्योंकि फॉल्ट हल्का हो उसमें मज़ा नहीं आता। जब हार्ड फॉल्ट हो रिपेयर करने में मज़ा ही उसे आता है, इंटरेस्ट भी उसी चीज़ में आता है। जो चीज़ हमारे सामने कठिन हो, सरलतापूर्वक तो हर एक चीज़ की जा सकती है। तो दोस्तों देखिए अब हम ये वापस ऐसे ही कनेक्टर लगा देंगे। जो कनेक्टर थे सारे के सारे ऐसे ही कनेक्टर को लगा देंगे और सेट को करके देखते हैं ऑन। आपके सामने बिल्कुल लाइव है, देखते हैं। तो यहाँ पे जो मेन लीड है इसकी देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, देख सकते हो आपके सामने एफएम का साउंड, हमने भी कुछ नहीं किया। ये देख सकते हो बिल्कुल क्लियर, ये देखिए, ठीक है। ये देखिए रेडियो का साउंड आ रहा है, ये अब आपके सामने है, ये देख सकते हो। ये ब्लूटूथ ऑक्स पे, ब्लूटूथ पे सॉन्ग प्ले करते हैं, ये देखिए। तो
दोस्तों देखिए बहुत बढ़िया तरीके से काम कर रहा है हमारा स्पीकर, कोई दिक्कत नहीं है, टूटर भी बज रहा है, सारा काम कंप्लीट है। फॉल्ट कहाँ था, हमारी आईसी की लैग टूटी हुई थी, या तो ले जाने में दिक्कत हुई है, जैसे भी भगवान जानता है भाई, कस्टमर लेके गए हम, या भगवान जानते हैं या कस्टमर जानता है, हम नहीं जानते। हमें जो फॉल्ट लगा हमने रिपेयर किया। अब फॉल्ट आया कैसे वो उसे ही पता होगा भैया जिसका होम थिएटर है। देख सकते हो आपके सामने है, बहुत बढ़िया काम कर रहा है। ये देखिए प्रॉपर काम कर रहा है। दोस्तों आपको वीडियो में मतलब कितना मज़ा आया हमें ज़रूर बताना, बहुत अच्छा लगा हमें भी आपको सिखा करके, हमें भी अच्छा लगा ऐसा फॉल्ट देख करके। फॉल्ट ऐसा आया हमारे सामने, हमने बिल्कुल आपके लिए लाइव वीडियो बनाई, कोई भी छेड़खानी नहीं करी वीडियो में। और दोस्तों ये ऐसे इतना छोटा सा फॉल्ट ने ऐसा मतलब दिमाग ख़राब कर दिया था उनका भी और हमारा भी, मतलब हमें भी काफ़ी समय लग गया इसमें, आधे घंटा लग गया करीब करीब। तो दोस्तों फॉल्ट क्लियर हो चुका है, आपके सामने रिपेयर हो चुका है, जैसा भी आप कस्टमर गाइड करके आप ओके कर सकते हैं।